स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग बच्चों। आपके फर्स्ट यूनिट टेस्ट ख़त्म हो गए हैं। अब हम आपको आगे के मीनिंग सिखाएंगे। आज हम इंग्लिश का सिखा रहे हैं साउंड ऑफ वाउल्स ए। टॉपिक है साउंड ऑफ वाउल्स ए। आज बच्चों हम ए साउंड को जोड़कर एक वर्ड बनाएंगे और किसकी हेल्प से करेंगे? फोनिक की हेल्प से। फोनिक का मीन्स क्या होता है? अपना एक साउंड, एक आवाज। हर मीनिंग का क्या होता है? एक आवाज होती है। इसी तरह से सी का मीनिंग क्या होता है? कैट। ए का क्या होता है? ए। पी का क्या होता है? पे। तो क्या बन गया? कै ए पे कैट। इसी तरह से मैं का क्या बनेगा? मैं। ए का ए, पी का पे। तो यहाँ क्या मीनिंग बन गया? वर्ड्स बन गया MAP मैप। ने ए पे नेट।